अगर आप एक रेंटल इनकम के लिए इन्वेस्ट करना चाह रहे थे, वन ऑफ द बेस्ट इन्वेस्टमेंट इज इन किस्सुमी वाटरफॉल स्वीट। ये जो 3D डिज़ाइन मॉडल है दैट इज़ ऑफ किस्सुमी वाटरफॉल स्वीट ऑफ 1 बेडरूम स्टूडियो अपार्टमेंट्स। इसमें हमारे पास अवेलेबिलिटी है बहुत ही एक्सक्लूसिव। रीसेल में कम से कम 20,000 की प्राइसिंग है, लेकिन हमारे पास बहुत ही इंटरेस्टिंग प्राइस पे ये आ रहा है, करीब 16,000 के आसपास। ये 75 एकड़ का टाउनशिप है किस्सुमीज का, और इसमें आपको डिफरेंट साइजेस मिल जाते हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम 1 बेडरूम, 2 बेडरूम, 3 बेडरूम एंड पेंट हाउसेज। तो इसमें ऑलमोस्ट इन्वेंट्री सोल्ड आउट हो चुका है। दिस इज़ द सेकेंड फेज, और बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी बिकॉज अपकमिंग ग्लोबल सिटी के बिल्कुल बाउंड्री शेयर करता हुआ ये प्रॉपर्टी है। वन ऑफ द मोस्ट इंटरेस्टिंग बायर्स राइट नाउ इन अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी। इसमें आपको जो ये आप मॉडल देख रहे हैं दैट इज़ ऑफ सेकेंड फेज। तो फर्स्ट फेज जो है किस्सुमी वाटरफॉल रेजिडेंसेस के नाम से इसका ओसी आ चुका है। टाटा प्रोजेक्ट्स ने इसको बनाया द फर्स्ट फेज, एंड इज़ अबाउट टू गेट डिलीवर्ड